तो दोस्तों ये है जेब्रॉनिक्स की तरफ से आने वाला एक 2.1 चैनल होम थिएटर सिस्टम। आज हम इसका रिव्यू करने वाले हैं और इसका मॉडल नंबर जो है वो है BT2150RUCF। तो इसका आज हम रिव्यू करने वाले हैं और आपको बताने वाले हैं कि ये स्पीकर आपके लिए सुइटेबल होगा या नहीं, और इसका प्राइस है 2000 रुपीज ऑनवर्ड्स ऑफलाइन मार्केट में। तो गैस चलिए इस होम थिएटर सिस्टम के साथ एक छोटा सा साउंड टेस्ट कर लेते हैं और देखते हैं क्या इसे 2000 रुपये में लेना वर्थ इट रहेगा या नहीं।